नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू अनबॉक्सिंग गैजेट। चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए अगली वीडियो के लिए। चलिए हम आज अनबॉक्स करते हैं। एलिस्टा का कीबोर्ड है। एलिस्टा का कीबोर्ड मंगाए थे फ्लिपकार्ट से, काफ़ी सस्ते दाम में। काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, आप लोग भी ट्राई कर सकते हो, मंगा सकते हैं, काफ़ी अच्छे प्राइस में है। चलिए स्पेसिफिकेशन वगैरह की बात करते हैं और पूरा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिए और लाइव सब्सक्राइब कमेंट वगैरह जरूर कर दीजिए। आप लोग सब्सक्राइब और कमेंट वगैरह नहीं करते। कमेंट करेंगे तभी तो आगे पता चलेगा कि वीडियो अच्छा बना है कि नहीं बना है, किस तरह का बना है। तो चलिए बताते हैं कीबोर्ड के बारे में और इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में, क्या क्या चीज़ है। ये देखिए, ये एलिस्टा का ब्रांड है और यहाँ पे 1 ईयर वारंटी है। 1 ईयर की वारंटी इसमें मिलता है। चॉकलेट की डिज़ाइन विथ मेम्ब्रेन की स्विच। वायर्ड कीबोर्ड है, ये वायर्ड वाला कीबोर्ड है। इसमें बैटरी उटरी लगाने की ज़रूरत नहीं है, जैसे यूएसबी से कनेक्ट नहीं किया जाता वही तरह से यूएसबी से कनेक्ट कर सकते हैं। मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं, टैबलेट में कनेक्ट कर सकते हैं और लैपटॉप में कनेक्ट करके कर सकते हैं। तो इसका कीबोर्ड का नाम है एलिस्टा कीबोर्ड ELS WK710। WK710 यही वाला कीबोर्ड है। कंफर्टेबल विथ विंडोज 10। ये सब में मतलब काम करता है। टैबलेट में काम करेगा, मोबाइल में काम करेगा और कंप्यूटर में, लैपटॉप में, सब में काम करेगा। और स्पेसिफिकेशन यहाँ पे है हाई क्वालिटी तो इसकी ठीक अच्छी है, हम चेक कर चुके हैं। डिज़ाइन भी अच्छा है इसका और की कैप, सॉफ्ट टच वगैरह भी इसका अच्छा है और USB इंटरफेस है, USB है और फील कंफर्टेबल। चलो, और पीछे क्या है? पीछे वही सब है जो स्पेसिफिकेशन है, यहाँ आप पढ़ लीजिए, सारा कुछ मेंशन है। और इसको आने में 2 से 3 दिन लगा था, लेकिन थोड़ा टाइम लग गया था, बीच में डिलीवरी प्रॉब्लम हो गई थी, इसलिए टाइम लग गया इसमें। यहाँ पे कस्टमर केयर नंबर है, कस्टमर केयर नंबर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं अगर कोई प्रॉब्लम आती है, नहीं तो फ्लिपकार्ट से कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे सारा स्पेसिफिकेशन और फीचर दिया हुआ है। वायर्ड कीबोर्ड है, 110 की मिलते हैं इसमें, 110 की मिलते हैं। इंटरफेस है USB, हाई क्वालिटी है, की स्टॉक है, कंफर्टेबल है और तरह तरह के नेट। इसका वेट है 350 ग्राम वेट है। 350 ग्राम एक हिसाब से अच्छा वेट है। चलिए, और बॉक्स का कलर है ब्लैक। ये यहाँ पे स्पेसिफिकेशन है, आप पूरा यहाँ से यहाँ तक पढ़ सकते हैं। चलिए अब अनबॉक्स करते हैं कीबोर्ड। चलिए, कीबोर्ड है, निकल आया। ये देखिए, काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। इसका साइज वगैरह भी काफ़ी अच्छा है इसका, और इसका सब कीबोर्ड से अच्छा हमको इसी का कीबोर्ड लगा है और इसका प्राइस भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ से देखेंगे तो स्केप की है और यहाँ पे सारी फंक्शन वाले की है, फंक्शन 1 से लेकर फंक्शन 12 वाले की है। यहाँ पे नंबर है, यहाँ पे रुपी वाला की, ये रुपी वाला की है, ये यहाँ पे देखिए मिलता है। और सब में नहीं मिलता, लेकिन कितने कीबोर्ड है उसमें नहीं रहेगा, लेकिन इसमें मिलता है रुपी वाला की। यहाँ में नेम लॉक है, कैप लॉक है, टैब है, स्विफ्ट वाला बटन है, कंट्रोल है और सब है फीचर। यहाँ से एल्ट वाला है फिक्सर, ये सब है फंक्शन वाले की हैं। और टच वगैरह देखे तो काफ़ी अच्छा है इसका। यहाँ पे स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हैं, ये स्क्रीनशॉट वाला फीचर है। और यहाँ से सारे अलग कीबोर्ड है, यहाँ से अप डाउन वाला की है, यहाँ से एरो वाला है। और मेन चीज़ इसका लुक बड़ा अच्छा है। और सब की देखेंगे तो यहाँ से दबे रहते हैं, इसको देखिए उभरा हुआ है थोड़ा। ये यहाँ से देखेंगे, ये देखिए उभरा हुआ है, ये यहाँ से खुला हुआ है, जो मतलब प्रेस करने में काफ़ी कंफर्टेबल और काफ़ी फ्री है। और सब देखिए टच करेंगे तो काफ़ी मतलब कोई दबता ही नहीं, दबने में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है, लेकिन इसमें
काफ़ी दबाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती। टच वगैरह काफ़ी अच्छा है इसका, ठीक। और यहाँ पे देख लीजिए, तो हम यही बता रहे थे कि इसका की वगैरह काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सॉफ्ट की है, और यहाँ से इसका अलग ही लुक दिखता है, मतलब कि उभरे हुए की लगते हैं इसके। चलिए टाइप वगैरह भी इसका अच्छा ही है। इसे से ये देखिए, यहाँ पे इसे रखे, यहाँ पे इसे टाइप करें, इसे टाइप करें, सही है। ये टाइप वगैरह काफ़ी अच्छा है, साउंड वगैरह इसका काफ़ी अच्छा है। तो आप देख लीजिए, सॉफ्ट की वगैरह है, काफ़ी अच्छा है। आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। ये हमको फ्लिपकार्ट से पड़ा था 250 रुपये में कि खरीदे थे। आपको भी वहाँ से मिलेगा, तो कभी डिस्काउंट वगैरह लगाएंगे तो कभी जैसे एक्सिस बैंक का डिस्काउंट कार्ड लगाते हैं तो वहाँ पे कभी 200 रुपये में पड़ जाता है, और भी सस्ता मिल सकता है। तो वीडियो में बस इतना ही। लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। थैंक यू।